दुनिया के सबसे सक्सेसफुल एयरप्लेन्स में से एक है बोइंग 777। उसका कभी प्रोटोटाइप बना ही नहीं था। नॉर्मली जब कोई नया प्लेन बनता है तो पहले प्रोटोटाइप बनता है, उसकी टेस्टिंग होती है, फिर प्रोडक्शन। लेकिन बोइंग 777 ने हिस्ट्री बना दी। इंजीनियर्स ने पूरा एयरक्राफ्ट पहले कंप्यूटर पर डिजाइन किया। हर बोल्ट, हर इंजन, हर विंग, सब कुछ पहले कैलकुलेट हुआ। इतना कॉन्फिडेंस था अपनी प्लानिंग पर कि फिजिकल प्रोटोटाइप की जरूरत ही नहीं पड़ी। हर बड़ी जर्नी प्लानिंग से शुरू होती है, गैस वर्क से नहीं। ऐसे ही लाइफ में होता है। हमारी फाइनेंशियल प्लानिंग या फ्यूचर गोल्स को पूरा करने के लिए कोई प्रोटोटाइप नहीं मिलता, और एग्जैक्टली इसी प्लानिंग को सिंपल बनाता है इन्वेस्टोमीटर। ये फ्री टूल बताता है कि आज आप अपने गोल के कितने क्लोज हैं, और अगर गैप है तो उसे कैसे ब्रिज किया जा सकता है। सो कमेंट स्कोर और इन्वेस्टोमीटर का लिंक होगा आपके डीएम में।